गाइस हम आ चुके हैं आज इन भैया के पास। ये हमें 10 रुपए में देने वाले हैं इंस्टिंक्ट अंडा भुजिया। इनकी अंडा भुजिया काफ़ी ज़्यादा फेमस है। देखते हैं कि ये कैसे बनाते हैं। बहुत यूनिक तरीके से अंडा भुजिया बना रहे हैं। अरे भाई साहब ने तो पहले स्टिंग की बोतल उड़ेड़ दी है, अब इसमें अंडे पे अंडा फोड़े जा रहे हैं। आगे देखते हैं कि ये क्या करने वाले हैं। फिर इसे मिक्स कर दिया जा रहा है। जब तक ये अच्छे से पक नहीं जाता इसे हिलाते रहिए। फिर उसमें टमाटर काट दिया जा रहा है। देखते हैं आज ये अंकल को नई रेसिपी खिलाने वाले हैं। मिर्ची पे मिर्चा डालना है, प्याज भी काट दी गई है। जैसा कि आप लोग देख रहे हैं कि अगल बगल काफ़ी ज़्यादा लोग आके इकट्ठे होते जा रहे हैं। धनिया का पत्ता भी उड़ा दिया जा रहा है। भैया की अंडा भुजिया कुछ ज़्यादा यूनिक होने वाली है। देखते हैं कि ये खाने में कैसे लगेगी। तो ये बनकर तैयार हो गई है। अब इसे ट्राई करते हैं कि क्या है ये।